से पास बॉडी में जाए फिर नए का कोलगेट वेस्ट करती कुछ नहीं करा तेरे अंडे को। हाँ मुझे क्या जरूरत, सामान तो सारा घर बैठे आ जाता है। धूल मिट्टी तो आजकल जैसे खत्म ही हो गई है। इसलिए मेरा सिर्फ डेटॉल विद आपके में लंच बाय नहीं है। बीमारी फैलाने वाले जो बाय मिठू पूरे परिवार की सुरक्षा रोज बाय मिठू मिठू ये मिठू मिठू बाय मिठू बाय मिठू